गुड मॉर्निंग गाइस। सुबह के बज रहे हैं 9 और हम लोग रेडी हो चुके हैं। नहा धो के सब नीचे चले गए हैं। मैं रह गया हूँ क्योंकि यार मेरी पेन ड्राइव खो गई है और मेरा सारा डाटा उसमें था 3 दिन का। तो मैं दिमाग ख़राब था मेरा, तब से मैं नहा नहीं पाया। तो अब निकलते हैं ऋषिकेश के लिए। ऋषिकेश घूमते हैं, उसके बाद मिलते हैं। पहले कुछ खा लें, चाय वाय पी लें, उसके बाद आज एक्टिवा ले लिए। अब डरवा रहे हैं पेट्रोल 150 रुपये का और आज पूरे दिन यहाँ घूमेंगे पूरा ऋषिकेश। तो ऐसा कुछ था नहीं, लेकिन हमने पूरा देख लिया मंदिर। Дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верил аллегориями. Моя дикая Кассандра, игривая подра, затмевала разум, убивала музыканта. Тем не менее я рядом был и верил аллегориями. Съедены будут эти пираты. Нарекли тебя накормленные бредом, ты на сунгере души педалами любима. Так и стоит аллегантными родимыми, храним образа пасы. Угнетенными сердцами воспевалась биты за время навела жадных сил, ломилась умирать. И время не давалось, просила просто доверить. Под этим кто-то негатива, тем, кто не увидит свет. И больно ласково, красиво закручивалась уже. Мы намеренно себе. हम जा रहे हैं जंगल सफारी, बहुत टेढ़ी जंगल सफारी कर रहे हैं और सारे बच्चे अपने आगे निकल गए हैं। सारी एक्टिवा जा रही है, अपनी गैंग जा रही है, अपनी पूरी गैंगलैंड बना देंगे। गैंगलैंड मौसम ना बिल्कुल गार्डन हो रहा है हमारा। हाँ, जंगल सफारी खत्म हो चुकी। और ये बीट आश्रम आ गया है गाइस। बीट आश्रम में हम लोग इसको देखेंगे। महात्मा गांधी से भी पुराना आश्रम है। चौरासी फुट बाद में गाड़ी पार्क कर दो। अभी मेरे बीट आश्रम तो गंदे से लगे। गर्मी नेक्स्ट लेवल की हो रखी है यहाँ पे, बहुत तेज गर्मी लग रही है। और बच्चे हमारी एंट्री करवा रहे हैं। कुछ स्टूडेंट आईडी वगैरह लगेगी, तब इसमें हम जा पाएंगे। ऊपर रास्ता इधर से ऊपर जाएंगे। तो आज 150 की टिकट है, 150 की टिकट है। और अब अंदर आ चुके हैं और देखते हैं क्या होता है, कैसा है ये प्लेस। सब बच्चे चढ़ रहे हैं अपने। My thoughts to move along, push myself to be the best, die with no regrets, live with every breath, see my message start to spread, and I had so many dreams, then you hit your teens, life ain't really what it seems, try to find out what it means, always do it on my own, so I gotta get through it, and the only thing I know is to love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it, never listen to the no's, I just wanna keep moving, yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah, everything I do, I'm just being genuine, yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love,
love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella. हाउस और ये इधर है गंगा। गाइस इतनी उमस हो रखी है ना, इतनी उमस हो रखी है भाई, पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है, गर्मी लग रही है। तो नीचे जा रहे हैं, चलते हैं। कैसा लगा आपको ये? घटिया, आप बहुत ही घटिया, और वीडियो देख के ना ही आए। अरे आप आओ, मजा आएगा। हमने दिए पैसे, आप भी दो। आओ आओ भाई, बर्बाद करो, बर्बाद आग लगा दो पैसों में। क्या क्या कैसा लगा भाई साहब? भाई पूरी मेहनत तो चलेगी, पैसा और चलेगा, मार दो साले ने, पकड़ लो। क्या रिव्यू है तुम्हारा भाई? 150 रुपए में बढ़िया छोले कुलचे आते हैं। क्या गंदी सी जगह है, पसीना और चिचा गया। कतई मतलब तुम्हें अगर 150 रुपए वेस्ट करने तो यहाँ आओ, और टाइम वेस्ट करना है वो भी आओ। अगर घूमना है तो एटलीस्ट एक दिन और खाना पीना लेके। बहुत ही वाहियात था गाइस। अब यहाँ से एक्टिवा लेके निकलते हैं और चलते हैं, देखते हैं यार अगला कहाँ जा रहा है। हम आए थे कौन सी पटना वाटरफॉल देखने, तो हम यहाँ फंस गए हैं जाम में बहुत लंबा, और वाटरफॉल भी देख नहीं पाया। तो हम लोगों ने आप टर्न कर लिया। देखो पूरा जाम लगा हुआ है 1 घंटे का, तो कोई फ़ायदा नहीं जाने से। तो हम वापस जा रहे हैं, होटल में सोएंगे, फिर रात में कहीं जाएंगे। ना पटना मिला ना नींद मिला, सब बेकार हो गया। तो वापस जा रहे हैं अपने यहाँ। तो गाइस मेरे को जमीन पे लिटा दिया इन बंदे ने, इसने एक्टिवा गिरा दी। ये पापा का पड़ा एक्टिवा गिरा दी इसने, हाथ पैर कुछ नहीं गुछे हैं, बच गया हूँ, लग नहीं पाई है, गलती से गिर गई, गलती से गिरती है। इनको वाटरफॉल देखना था, चुल मच रही थी।
तो उठ गए हैं और हमारे होटल के छत पे गाने चल रहे हैं। तो ये कुछ मौसम बहुत अच्छा हो रहा है यार, मौसम बहुत हैवी हो रहा है यार, बारिश हो रही है हल्की हल्की और आगे पड़े हुए हैं देखने के लिए। अभी हम जा रहे हैं गोवा बीच पे नहाने के लिए, क्योंकि कल सुबह निकलना है। अब आखिरी बार गंगा नहा आते हैं। और ये बादल देखो कितने नीचे आ रखे हैं यार, ये बादल है। तो अभी नहाने जाते हैं, तो चलते घूमने गोवा वाले बीच पे। तो हम लोगों ने कोई गोवा का बीच है यहाँ पे, वहाँ पे जा रहे हैं, मिलते हैं।